नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं नाक से जुड़ी एक अन्य समस्या के बारे में। जी हां, बहुत सारे लोगों को सुनते होंगे आप कि उनको छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, या कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें छींक आती ही नहीं है, या फिर छींक आते आते आधे में रुक जाती है। तो आइए जानते हैं, अगर किसी को ज़्यादा छींक आती हो उसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, वो भी आसान सी होममेड रेमेडीज़ के द्वारा। होममेड रेमेडीज़ के बारे में एक बात सबसे पहले जान लीजिए कि होममेड रेमेडीज़ अपना असर दिखाने में थोड़ा वक्त लेती हैं, यानी कि आप जैसे ही दवा का सेवन करते हैं वो तत्कालिक असर नहीं करती हैं। कुछ दिनों तक आपको लगातार इस्तेमाल करना होता है, फिर आपका कोई भी रोग हो वो समूल रूप से नष्ट हो जाता है। आइए जानते हैं, अगर किसी को छींक अधिक आ रही है तो क्या करना चाहिए। सुप्रसिद्ध शास्त्रोदत्त आयुर्वेदीय औषधि यानी कि बाजार में उपलब्ध है षडबिंदु तेल की 2-2 बूंदें कुछ समय तक नाक में डालिए तथा साथ ही कानों में तिल का तेल डालिए। इससे आपको लाभ होगा, छींकें आनी रुक जाएंगी। इसके अलावा सफ़ेद चंदन, जी हाँ, सफ़ेद चंदन का बुरादा और हरा धनिया एक साथ पीसना है। ध्यान रखिए, सफ़ेद चंदन का बुरादा और हरा धनिया एक साथ पीस करके सूंघना है। इससे अधिक छींकें आनी बंद हो जाती हैं, जो अनावश्यक छींकें आती हैं वो रुक जाती हैं। इसके अलावा कुलेंजन को पीसकर पोटली में बांधकर सूंघना भी बहुत लाभकारी होता है जिन्हें अधिक छींकें आ रही हों। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें छींकें ना आती हों, बंध रोग बोलते हैं इसे। उन्हें क्या करना चाहिए, आइए जानते हैं। चूल्हे की यानी कि कंडे या उपलों की राख में 2 बूंद आग का दूध डाल करके नस्य लेने से छींकें आने लग जाती हैं। यदि छींकें बंद करनी हो तो 1 लोटा जल से नाक एवं गला साफ कर लें, छींकें आनी बंद हो जाएंगी। अकरकरा का चूर्ण सूंघने से छींकें आने लग जाती हैं। जी हाँ, ध्यान रखें, अकरकरा का चूर्ण अगर आप सूंघेंगे तो आपको छींकें आने लग जाएंगी। इसके अलावा मोम का धुआं नाक द्वारा सूंघने से भी बंध रोग मिट करके छींकें आने लग जाती हैं। तो ये आज मैंने आप सभी को ये दोनों बातें बताई। किसी को अगर छींक बहुत ज़्यादा आ रही हो तो वो कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, और किसी को छींक ना आ रही हो तो कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। दोनों ही स्थिति खराब होती है। कहा जाता है ना, अति का न बोलता अति का न चुप, अति की न छाँव अति की न धूप, अति सर्वत्र वर्जयेत। ठीक वैसे ही किसी भी कार्य की अति अच्छी नहीं होती है। अगर छींकें नहीं आती हैं तो भी प्रॉब्लम है, और छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं तो भी प्रॉब्लम है। इसीलिए इन दोनों समस्याओं से निजात पाने के लिए मैंने आज आप सभी को औषधियाँ बताई घरेलू। इनका प्रयोग करके आप इन समस्याओं से निजात पा सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।